चौधरी, बंदूक से मेरा संबंध 15 साल रहा है। उसे मैं अपने कंधे से उतार कर इस गांव में आया हूं। जिस दिन बंदूक उठा लूंगा वो दिन तेरी जिंदगी का आखिरी दिन होगा। चौधरी, बंदूक से मेरा संबंध 15 साल रहा है। उसे मैं अपने कंधे से उतार कर इस गांव में आया हूं। जिस दिन बंदूक उठा लूंगा वो दिन तेरी जिंदगी का आखिरी दिन होगा।